एक लड़के ने एक हाथी के पैरों से कांटा निकाला। कई साल बाद जब लड़के को एक पागल हाथी के पिंजरे में फेंका गया तो वही हाथी निकला। हाथी ने उसे पहचाना और नुकसान नहीं पहुंचाया। जब युवक ने हाथी की आंखों में देखा तो उसे वह पुराना एहसास हुआ। हाथी ने उसकी मित्रता को याद किया और उसके साथ प्यार और समर्पण से पेश आया। युवक ने हाथी के सूंड को छूने की कोशिश की, जिससे उनके बीच गहरी दोस्ती का एहसास हुआ। लोग उस दृश्य को देखकर भावुक होकर देख रहे थे, जैसे यह एक जादुई क्षण हो।